गाइस अगर आपके पास भी है Realme का 14 Pro Plus 5G डिवाइस, मेरे पास तो Realme का 14 Pro Plus डिवाइस है एंड इस डिवाइस के अंदर देख रहा हूँ फ़ोन के वॉल्यूम प्रॉब्लम्स क्रिएट होनी शुरू हो गई। मेरे फ़ोन के वॉल्यूम पूरा यहाँ पे 100% पूरा का पूरा फुल रहता है, तब भी यहाँ पे देखता हूँ कि हमारे फ़ोन की वॉल्यूम बहुत ही कम आ रही है, आगे वाले से भी और ऊपर वाले से भी। एंड यहाँ पे अगर आपके साथ भी यही प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, तो मैं आप लोगों को इस वीडियो में यही बताने वाला हूँ कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या होने वाला है। तो चलिए बात कर लेते हैं इस सेटिंग का क्या सलूशन है। आपको आपको अपने फ़ोन के एप्लीकेशंस के अंदर सर्च करना है मैनेजर। मैनेजर लिखेंगे जैसे ही आपके फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन आएगा या फिर इस एप्लीकेशंस को आप ढूंढ भी सकते हो, क्योंकि यह एप्लीकेशन ना ही डिलीट होता है ना ही डाउनलोड होता है। यह फ़ोन का एप्लीकेशन है पर्सनल। आपको इसको क्लिक करना है एंड इस तरीके से नीचे आना है, मोर ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्पीकर क्लीनर। तो चलिए इस पर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं नीचे की तरफ इसका नंबर भी चल रहा है, कितना परसेंट तक यह बज रहा था। तो आपको उसी को वेट कर लेना पूरा 100% तक, तब तक कि ना चल जाए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।